है गाइस, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सानिया। जैसा कि आप जानते हो, आज नवा मुहर्रम है तो मैंने आज जाहिर सी बात है सबके घर पर हलवे बनते हैं तो मेरे घर पर ही बना होगा। लेकिन गाइस मेरा बिल्कुल ही बनते बेसन वगैरह आलू का खाने का। मैंने लौकी का बोला था अम्मी से, तो अम्मी ने मेरी लौकी का बनवाया था। और गाइस मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए कि किसको में लौकी का हलवा पसंद हो। गाइस मेरी वीडियो को प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें। मैं न्यू वीडियो बना रही हूँ और मुझे बताएं मुझसे कहाँ गलती होती है। मैंने सोचा आपके साथ शेयर कर देती हूँ वीडियो, क्योंकि मैं बोर हो रही थी। मैंने सोचा मैं आपको भी दिखाती हूँ कैसे बनता है लौकी का हलवा। और मेरी वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। ऐसे ही मिलते हैं मिनी ब्लॉग में। और ये मावा डालकर रेडी हो चुका था। आप जैसा कि देखिए बहुत टेस्टी बना था। मेरे मुंह में तो पानी आ रहा है।